खासदार डॉक्टर श्रीकांत शिंदे यांची साई सिटी ग्रह प्रकल्प येथे जगन्नाथ मंदिर वर्धापन दिनी सदिच्छा भेट गुढीपाडव्याला नियोजित साई सिटी येथे श्री जगन्नाथ कल्चरल आणि एज्युकेशन चॅरिटेबल ट्रस्टचा पहिला वर्धापन दिन उत्स्फूर्तपणे संपन्न प्रसंगी खासदार डॉक्टर श्रीकांत शिंदे यांनी साई सिटी ग्रह प्रकल्प येथे जगन्नाथ मंदिर वर्धापन दिनी सदिच्छा भेट दिली आहे मागील वर्षी साई सिटी ग्रह प्रकल्प निर्माण होत असलेल्या ठिकाणी भगवान श्री जगन्नाथ यांच्या भव्य मंदिर उभारण्यासाठी साई सिटीचे डायरेक्टर संतोष दीक्षित व विरेंद्र सिंग यांनी जागा उपलब्ध करून दिली होती त्या ठिकाणी भगवान श्री जगन्नाथाचे भव्य मंदिर उभारण्यात येणार असून भाविकांना एक लहान मंदिर दर्शनासाठी बांधण्यात आले आहे लवकरच यावर्षी भव्य मंदिर या ठिकाणी उभारण्यात येणार असून मंदिर निर्माणाचे काम सुरू होईल अशी माहिती मंदिर ट्रस्टचे एस एम गौडा यांनी यावेळी माध्यमांना दिली यावर्षी श्री जगन्नाथ कल्चरल आणि एज्युकेशन चॅरिटेबल ट्रस्टचा पहिला वर्तापन दिन असल्याने आज गुढीपाडव्याला दिवशी विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम महापूजा महाप्रसाद भंडारा इत्यादी कार्यक्रमाचे भव्य आयोजन करण्यात आले होते या महोत्सवात सुमारे पाच हजाराहून अधिक भाविक सकाळपासून जगन्नाथ मंदिरात दर्शनासाठी येऊन महाप्रसाद भंडाराचा लाभ घेऊन गेले सकाळच्या सत्रातील महापूजेला साई सिटीचे डायरेक्टर मान्य विरुद्ध विरेंद्र सिंग व मान्य एस एम गौडा व पाटील कुटुंबातील विवाहित नव्या जोडीला मान मिळाला दुपारी बारा वाजलेल्या दरम्यान माजी आमदार सुभाष गणू भोईर माजी नगरसेवशी महेश बाबूराव पाटील म नगरसेवक बाबाजी पाटील निळजी गावचे माजी सरपंच रवींद्र धर्मा पाटील भगवान शांताराम पाटील रोहित गुलाब भोईर तसेच पंचशील सामाजिक संस्थेचे रवींद्र कांबळे विनायक साळवी विजय सावंत बबन्न कांबळे विलास कांबळे उपस्थित होते यावेळी उपस्थित मान्यवरांचा सन्मान साई सिटीचे डायरेक्टर मान्य संतोष दीक्षित व जगन्नाथ मंदिर ट्रस्टचे एस एम गौडा माननीय निराकर साहू यांनी केले सायंकाळी सतरात कार्यक्रमात का विशेष आमंत्रित कल्याण लोकसभेचे खासदार डॉक्टर श्रीकांत शिंदे राजेश मोरे राजेश कदम आणि नितीन पाटील अर्जुनभाई पाटील प्रणव गणपत शेड गायकवार इतर मान्यवर उपस्थित होते ब्यू रिपोर्ट डोंबिल फास्ट अतिशय आनंददायक क्षण आहे जगन्नाथ हे चार धामपैकी एक जगन्नाथाचं मंदिर आहे आणि ते मंदिर आपल्या डोंबिवलीमध्ये मोठ्या भव्य स्वरूपात बनतं याचा आम्हाला खूप आनंद आहे आणि इथे राहणाऱ्या ओडिसामधील जे भाविक आहेत त्यां ते बऱ्याच प्रमाणे इथे राहतात आणि त्यांनासुद्धा जगन्नाथाचं दर्शन इथे घेता येणार आहे त्याबद्दल मी इथले जे स सा, सिटीचे संस्थापक आहेत गौडासाहेब असतील आमचे मित्र दीक्षित साहेब असतील यांच्या मनापासून आभार मानतो की त्यांनी ही सुविधा इथं उपलब्ध करून दिली मतलब जन्म हुई उड़ीसा है कर्म भी महाराष्ट्र है महाराष्ट्र में मेरे को मुझे हमारा उड़ीसा उड़ीसावासी को जो मिले हम लोग सब से सब संतोष है और ये हमारा आज पंद्रह बीस साल से प्रयत्न था कि हम इसी परिसर में एक जगन्नाथ मंदिर करने का और भगवान द्वारा से ये संतोष दीक्षित वीरेंद्र सिंह साई सिटी का जो बिल्डर लोग को हमको सहायक किया है वो जिंदगी भरी हम तो भूल नहीं पाएगा और उनको जगन्नाथ जी भी बहुत आगे बढ़ाएंगे हमारा कहना है क्या हम सब मिलकर कि इसी मंदिर को भव्य मंदिर की जगन्नाथ से सेम तो जगन्नाथ मंदिर नहीं मनाएगा महाराष्ट्र में भव्य मंदिर बनाएगा जगन्नाथ को हमारा अच्छा है इच्छा है कितने दिन कम से कम इसको तो हमारा विचार है कि दो साल में मनाएगा अभी भगवान का इच्छा हो तो एक साल में बन जाएगा हमारे हम अम, हम इन नहीं सब कुछ चाहते कि आज का जब वो हो जाएगा मगर भगवान का इच्छा नहीं होगा तो चार साल भी लग सके दो साल भी लग सकते हैं भगवान का ऊपर है हम लोग सोचा था बीस साल का तपस्या तो पाँच मिनट में पूरा किया है उसी तरीके और कितना तो दिन में भगवान उनका मंदिर उनका उनके लिए हम क्या कर पाएगा भगवान जो पृथ्वी को चलाता है वो हम क्या उनके लिए क्या करने वाले उनका बास क्या बना सकते हैं वो खुद बनाएंगे खुद आदमी को लाए खुद बुलाएंगे खुद घड़े तैयार करेंगे उसी तरीके हमारा जो डम्बोली से या से सब जगह से जो जगन्नाथ पुरी के लिए रथ यात्रा के लिए जा रहे हैं मगर सबको संभव नहीं कि रथ यात्रा दर्शन के लिए मगर हम लोग इस साल भव्य रथ यात्रा भी निकलने वाला है होई लोग सामील होईगे सामील होई की आगे मी आवडी आगे, आगे आगे भरते राही गे जय जगन्नाथ मंदिर खूप भव्य असणार आहे हा मंदिर खूप भव्य असणार आहे आपण जगन्नाथपुरीची जी मंदिर आहे त्याची प्रतिमा तेवढी मोठी नसेल पण ऑलमोस्ट तसंच असणार आहे जेणेकरून एखाद वेळी आपण हजार दोन पब्लिक येऊन कार्यक्रम कर करता येईल आणि जगन्नाथपुरीमध्ये असे देव आहेत आपण सर्व हिशोने पूर्ण अपने कहीं बंद हो रही है हाँ जैन पुरी मे जाए शक्य न सेल डों में साय सिटी मे दर्शन करू शे सर्व सामान मानता सक दर्शन साढ़े हमें मंदिर हो डोंबली में जो है ये जगन्नाथ जी का जो है मंदिर यहाँ पर बनना चाहिए उसका भूमि पूजन जो है शिलान्यास आज यहाँ पर हुआ है और हमारे इस पूरे चुनाव क्षेत्र में कल्याण हो डोंबिवली में बहुत बड़ी पैमाने पर जो है उड़ीसा से आए हुए जो लोग हैं वो यहाँ पर रहते हैं और आज उनके लिए जो है उनका खुद का जो जैसे पूरी में जगन्नाथ जी का मंदिर है वैसे ही मंदिर जो है यहाँ पर इस डोंबिवली में बन रहा है मुझे लगता है कि हमारा डोंबिवली का भी ये सौभाग्य है कि आज जगन्नाथ जी का मंदिर जो है यहाँ पर बन रहा है क्योंकि जगन्नाथ जी का मंदिर जो है पूरी में मैं खुद वहाँ पर गया था वहाँ पर दर्शन जो है मैंने खुद वहाँ पर लिए और उस जगन्नाथ पूरी जी के दर्शन लेने के बाद एक शक्ति जो है हमें प्राप्त होती है जो शक्ति जो है और ऊर्जा देने की काम और अच्छा काम जो है हमसे करवाने का वो शक्ति हमें देती है तो आज मुझे लगता है कि अभी लोगों को जो यहाँ पर रहते हैं उनको जगन्नाथ जी का दर्शन जो है वो यहाँ पर ही जो है मिलेगा मुझे लगता है कि अच्छी पहल जो है आप लोगों ने यहाँ पर की है कि एक मंदिर की स्थापना मंदिर बनाने का आप लोगों ने सोचा और मुझे लगता है कि इसके अंदर सभी लोग अगर मिलकर योगदान दे तो जल्द से जल्द जो है हमारा ये जगन्नाथ जी का मंदिर जो यहाँ पर बनेगा हमारे मराठी में कहते हैं जगन्नाथाचा रथ हर जगन्नाथाचा रथ जो है हा एकट्याला ओढ़ून ओढ़त नाही तर तो जगन्नाथाचा रथ ओढायला सगळे लोक जे आहेत सगळ्यांची ताकद लागते मतलब जगन्नाथ जी का जो रथ है वो जगन्नाथ जी का रथ जो है कोई सभी लोग अगर मिलकर अगर खींचेंगे तो वो जो है जगन्नाथ जी का रथ जो है वो पार हम लोग कर सकते हैं मतलब कोई भी कठिनाई या हो सभी लोग मिलकर अगर उसके अंदर जोर लगाए योगदान दें तो वो काम जो है वो कठिन काम नहीं रहता है वो आसान हो जाता है और मुझे लगता है कि इस भूमि में अगर जगन्नाथ जी का मंदिर हो जाए तो ये भूमि भी जो है यहाँ पर पावन हो जाएगी क्योंकि जगन्नाथ जी जो भगवान विष्णु के रूप है मुझे लगता है कि आप सभी को तो जगन्नाथ जी का पूरा मंदिर का स्टोरी जिसके अंदर विष्णु जी बालभद्र जी सुभद्रा जी किस प्रकार से वो मंदिर बना था और ये कहा जाता है कि विष्णु जी जब चारों धाम में होते हैं तभी हिमालय की चोटी पर जो है बद्रीनाथ में वो स्नान करते हैं पश्चिम में गुजरात में द्वारिका में वस्त्र पहनते हैं पूरी में भोजन करते हैं और दक्षिण रामेश्वर में विश्राम करते हैं ऐसी ख्याति जो है ये जगन्नाथ जी का है और मैं जब भी जगन्नाथ जी के मंदिर गया था तभी मैं देखा था वो फ्लैग जो तो रोज जो है झंडा जो है रोज बदला जाता है रोज जो है वो झंडा बदलने का काम जो है एक व्यक्ति जो है बिना किसी सपोर्ट के वो इतनी ऊंचाई तक पहुंच जाता है कि उसके उसके ऊपर जो है आशीर्वाद जो है जगन्नाथ जी का जो है वो आशीर्वाद उस पर है इसलिए जो है वो उस पर पहुँचता है और, और, और भी खूबियाँ जो है जगन्नाथ जी की बहुत सारी खूबियाँ जो है वो मंदिर की है वहाँ पर तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में ये जैसे विश्वकर्मा जी ने जगन्नाथ जी के मूर्तियां जो है वहां पर बनाई मुझे लगता है कि आप सभी लोग जो है विश्वकर्मा की जो है भूमिका यहाँ पर अदा कर सकते हैं और ये जगन्नाथ जी का मंदिर जो है अगर हम सभी लोग जो है अगर विश्वकर्मा बन गए सभी लोगों ने थोड़ा थोड़ा योगदान उसमें दिया तो मुझे लगता नहीं है कि जगन्नाथ जी का मंदिर जो है यहाँ पर बनाने से कोई शक्ति जो है यहाँ पर रोक सकती है खुद जगन्नाथ जी के मन में आया है इसलिए जो है वो खुद यहाँ पर पधारे हैं इसलिए खुद जो है अपना मंदिर जो है यहाँ पर बना के ले रहे हैं सिर्फ हमारा हमें जो है थोड़ा सा उसके अंदर हम सभी का योगदान देना है हम सभी लोग आपके साथ में आपने एक अच्छी पहल यहाँ पर की है तो मैं आप सब फिर से एक बार आपका बहुत बहुत यहाँ पर धन्यवाद अदा करता हूँ और आपको भी बहुत बहुत अभिनंदन आपका करता हूँ फिर एक बार आपको इस हिंदू नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं मुझे यहाँ पर आपने बुलाया उसके लिए भी खुद बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र धन्यवाद जय जगन्नाथ अतिशय व्यस्त शेड्यूल असताना देखील खासदार साहेब यांच्याकडे उपस्थित राहिले आणि अतिशय मोलाचं मार्गदर्शन त्यांच्या माध्यमातून आम्हाला मिळालं साहेबांचे पुन्हा एकदा अतिशय मनापासून आभार आम्ही मानतोय आणि त्यांच्यासोबत आलेले संपूर्ण शिवसैनिक त्यांचे देखील आम्ही अतिशय मनापासून आभार मानतोय हमारे इस कार्यक्रम में हमारे डोंबिवली के शहर प्रमुख राजेश मोरे जी उपस्थित है हमारे उप प्रमुख राजेश जी कदम यहाँ पर उपस्थित है हमारे अर्जुन जी पाटील तालुका संघटक यहाँ पर पुढे न रे तिकडे जा उपस्थित है मुकेश भोईर या पर...